आज हम बात करने जा रहे हैं स्क्रूरल्डी सिरप के बारे में, जो ग्लेमार कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चर किया गया है। अब हम बात करेंगे इसके यूज़, डोज एंड साइड इफ़ेक्ट के बारे में। अब बात करते हैं इसके यूज। स्क्रूरल्डी ड्राई कफ में आँखों से पानी, इचिंग। अगर पेशेंट को सूखा खांसी, गला, जिसकी वजह से गला खुसखुस करता है, उसमें आप इसको दे सकते हैं। अगर अब इसको हम बात करते हैं इसके डोज के बारे में। इसको 10 ml करके आप TDS से ले सकते हैं। और अगर आप इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में हम बात करते हैं। इससे वॉमिटिंग, नोसिया, कॉन्स्टिपेशन, ये इसके साइड इफ़ेक्ट देखे जाते हैं। अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए, जिससे नए वीडियो बनाएं तो सबसे पहले आपके पास आ सकें।